एक कल तो सही थी, आज एकदम तो अगले शीशा बदला मैं फिर गर्मी सी थी लगाने पड़े भाई। रात को गाड़ी ठीक खड़ी कर गए थे पार्किंग, लेकिन जब सुबह गाड़ी को खोलना है, कुछ सामान निकालना है, तो कुछ ऐसा हुआ कि गाड़ी को हम रिमोट से ओपन करने की कोशिश करें, जिसकी चाबी होती है सेंट्रल लॉकिंग रिमोट वाली, उससे ओपन की कोशिश करें, लेकिन गाड़ी खुल ही नहीं रही थी, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा था गाड़ी में से। और जो गाड़ी की रिमोट के खुलने के बाद जो दूसरी की निकलती है, जो रिमोट के अंदर होती है, उससे भी गाड़ी ओपन नहीं हो रही थी। वो इसलिए नहीं हो रही थी, गाड़ी की बैटरी डेड हो चुकी थी। अब ये रीजन हमें तब तक पता नहीं था कि क्या रीजन है, किस रीजन के कारण गाड़ी की बैटरी डेड हो चुकी है, और उस रीजन से गाड़ी का कुछ भी काम नहीं कर रहा था, सेंट्रल लॉकिंग में रिमोट में कुछ भी। तो इस उसमें हम आपको दिखाएंगे गाड़ी का जो लॉक कैसे खोला जा सकता है बिना किसी चाबी के। इसमें हम एक सरदार जी को पकड़ कर गया, जिसमें 200 रुपये 300 रुपये लिए हमसे चार्ज किया, और उसके बाद उन्होंने हमें गेट खोल के दे दिया। उसके बाद हमने आगे का प्रोसीजर किया गाड़ी का बैटरी का। ये देखो भाई, सरदार जी ने गेट खोलने का प्रोसीजर शुरू कर दिया है। इसमें उन्होंने पेचे से मत से गाड़ी के गेट में ऊपर जो नीला कपड़ा दिख रहा है वो फंसा दिया। फिर उसके बाद उन्होंने कुछ एयर बैग टाइप का कुछ था उनके पास, जिसको पंप करने से उसमें अंदर हवा भर गई, जिसके से गाड़ी के मतलब अंदर कुछ तार से डालते हैं, वो डालने के लिए जगह बन गई थी। और ऐसे से करके उनका प्रोसीजर ना इसमें मेरे 1 घंटे तक है ना, फैन ऑन था इसका रेगुलेटर वाला, तो बैटरी ड्रेन ना होगी, वो बैटरी तो चालू ना हो। एक कल तो सही थी, आज एकदम तो तो यूट्यूब वीडियो में दिखाया करते नु खोद लाग रहा चोर। दूसरी तो खोल रहा है, बड़ा पलटा हमारा ये ना अच्छा ही हटती हुई खोल देगा चीज में। मैंने यो भी तो सांग बांग कर कहीं शेड भी तो लगा दिया। अगले शीशा बदला मैं फिर गर्मी सी थी लगाने पड़े ये देखो भाई, गाड़ी का लॉक तो खुल चुका है, जैसे कि हमने आपको दिखाया, सरकार जी ने गाड़ी का लॉक खोल दिया था। उसके बाद हमने चेक किया कि गाड़ी की बैटरी बिल्कुल डेड हो चुकी थी, कुछ भी काम नहीं कर रहा था, जैसे कि आप आगे वीडियो में देख सकते हो। यार कुछ खुल है ना रही, बैटरी डेड होगी फिर इसकी। अरे तेरी आप की बैटरी तो नहीं बोली भाई, तो दोनों चाहिए। हॉर्न वगैरह बजा के देखिए, फिर तो बैटरी डेड होगी इसकी। उसमें कुछ भी नहीं आ रहा है, छोटी बत्ती भी कुछ भी ना आ रहा है यार, मतलब इसमें यार इसका गाड़ी का बेरा भी तो पूरा नहीं, किस तरह की धरी इसने। ये देखो भाई, मैं गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन गाड़ी में कुछ भी सिंबल नहीं आ रहा है, ना मीटर में कुछ शो कर रहा है, ना इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में साइड में उसमें स्टीरियो में कुछ भी नहीं आ रहा है। टोटली बिल्कुल डेड हो चुकी है बैटरी इसकी भाई। और फिर हमने इसकी बैटरी निकालने का डिसीजन लिया कि इसकी इको स्पोर्ट की बैटरी निकालते हैं और किसी दूसरी गाड़ी की इसके अंदर डाल के देखते हैं, कि हमारे पास एक और मारुति रेड्स थी कि उसके अंदर डाल के देखते हैं कि ये गाड़ी स्टार्ट हो जाए, कि प्रॉब्लम स्टार्टिंग में तो नहीं है। इसलिए हमने इसका बैटरी खोलने का डिसीजन दिया और बैटरी खोलने लगे, लेकिन ये बैटरी खोलना इतना आसान नहीं था, और गाड़ियों की तरह फोर्ड की गाड़ियों में बैटरी खोलना आम आदमी के लिए मुश्किल काम है। ये भी अभी रीड्स का भी करके दिखाएंगे कैसे को लगा, फोर्ड में और मारुति में कितना फर्क है ये भी देखेंगे। अरे भाई ये का काम जाम है भाई साहब, बड़ी चिरांद है हैं। अरे यार तुम पीछे लिगड़ती होगी। एक और भी तो कस रखा हो साइड भी तो बहुत हटाने के बाद ये नट खोलने पड़ते हैं मेन। उससे खोलने के बाद ये हमारी बैटरी निकल गई, ये निकल गई बैटरी, काफी भारी बैटरी है। ओरिजिनल फोर्ड से डलवाई बैटरी 2 साल में बैटरी पर डेड हो चुकी है ये। तो ब्रीड्स की दिखाएंगे आपको। ये देखो कंपार्टमेंट ऐसा कुछ दिया हुआ है इसमें। देखो भाई, ये है रीड्स की बैटरी, कुछ भी नहीं लगा हुआ इस बैटरी के यहाँ पे,
कोई स्पोर्टर वगैरह नहीं है, वो भी गा फोर्ड की तो बैटरी बढ़ गया। जल्दी चोरी नहीं हो सकती, लेकिन इसकी जब चोरी हो सकती है इसकी कोई भी उठा ले जाओ बैटरी इसकी। अब हम भी चोरी कर रहे हैं। चोरी? ये तो कोई बड़ी बात है, तो ये चोरी नहीं है, ये चोरी नहीं है भाई। ये तो एक दूसरा लेन देन है। हाँ, अब हम आपको इसमें नंबर प्लेट नहीं दिखाएंगे। भाई हम रीड्स की बैटरी खोलने लगे, हमने लगभग खोल ही ली थी, लेकिन फिर हमने डिसीजन लिया कि रीड्स की बैटरी इसमें ना लगाकर पुरानी बैटरी को ही हम चार्ज करवा के लेके आते किसी दुकान से, और फिर उसके बाद स्टार्ट करते, क्योंकि ऐसा कुछ दिक्कत ना हो जाए गाड़ी में कि छोटी या बड़ी बैटरी लगाने से इसे में प्रॉब्लम ना आ जाए, इसलिए हमने ये बैटरी ट्राई नहीं की। भाई हम बैटरी को चार्ज करवाने के लिए बैटरी शॉप पर लेके आए, उसमें उन्होंने पानी वगैरह कुछ ग्रेविटी बोलते उसको चेक किया, और उन्होंने हमसे 70 रुपये से लेकर 100 रुपये तक चार्ज होता है, उन पर उन्होंने हमसे 70 रुपये लिए और बैटरी को चार्ज करके दे दिए। तो बैटरी को चार्ज होने में 4 से 5 घंटे नॉर्मल लगते हैं, लेकिन ये डेड थी जो 6-7 घंटे आराम से लगे हैं। या कल चला के लेकर आया था मैं गाड़ी, ये मेरा फोन है कि बैटरी बाहर से चार्ज करा के इसमें डाल दी थी, और अब इसको स्टार्ट कर दिया था, थोड़ा इसको मतलब लेके आए बाहर चलाने के लिए, थोड़ी चार्ज हो जाए गाड़ी। अब स्टार्ट है गाड़ी। देखो भाई गाड़ी बंद है, फिर भी इसका ये चलने लग रहा है, बैटरी फैन है, बंद नहीं हो रहा है। 3-4 मिनट हो चुके हैं, बंद करें। आधा घंटा हो गया।